हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ज्योति और आप सभी का स्वागत है स्टडी टारगेट में। तो फ्रेंड, इस वीडियो में जीके जीएस प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं रेलवे ग्रुप डी असिस्टेंट लोको पायलट एसएससी पुलिस की प्रतियोगी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर जो पास वाली बेल आइकन को दबा लेना, ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो आप तक पहुँच सके। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, विश्व स्तर पर सबसे बड़ी रेल व्यवस्था किस देश की है? विश्व स्तर पर सबसे बड़ी रेल व्यवस्था किस देश की है? ऑप्शन ए भारत, ऑप्शन बी जापान, ऑप्शन सी चीन, ऑप्शन डी अमेरिका। ऑप्शन डी अमेरिका। विश्व स्तर पर सबसे बड़ी रेल व्यवस्था किस देश की है? अमेरिका की। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम रेलगाड़ी कब चली? भारत में प्रथम रेलगाड़ी कब चली? ऑप्शन ए 14 मार्च 1853, ऑप्शन बी 16 अप्रैल 1853, ऑप्शन सी 15 अगस्त 1853, ऑप्शन डी 16 मई 1854, ऑप्शन बी 16 अप्रैल 1853 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में विद्युत रेलगाड़ी का प्रचलन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ? भारत में विद्युत रेलगाड़ी का प्रचलन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए 3 फरवरी 1925, ऑप्शन बी 5 मार्च 1926, ऑप्शन सी 16 अप्रैल 1920, ऑप्शन डी 15 अगस्त 1930, ऑप्शन ए 3 फरवरी 1925 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला रेल अधिनियम कब बना? पहला रेल अधिनियम कब बना? ऑप्शन ए 1853, ऑप्शन बी 1890, ऑप्शन सी 1905, ऑप्शन डी 1915, ऑप्शन बी 1890। पहला रेल अधिनियम कब बना? 1890 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का सबसे बड़ा निकाय है? देश का सबसे बड़ा निकाय है? ऑप्शन ए इस्पात उद्योग, ऑप्शन बी जूट उद्योग, ऑप्शन सी रेल उपक्रम, ऑप्शन डी नौ परिवहन, ऑप्शन सी रेल उपक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके शासनकाल में रेल डाक और तार सेवा प्रारंभ हुआ था? किसके शासनकाल में रेल डाक और तार सेवा प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन ए लॉर्ड रिपन, ऑप्शन बी लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन सी लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन डी लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन डी लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? भारतीय रेल राष्ट्रीयकरण कब किया गया? ऑप्शन ए 1920, ऑप्शन बी 1930, ऑप्शन सी 1940, ऑप्शन डी 1950, ऑप्शन डी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस शहर में पहली बार मेट्रो रेल का प्रचलन शुरू हुआ? भारत के किस शहर में पहली बार मेट्रो रेल का प्रचलन शुरू हुआ? ऑप्शन ए मुंबई, ऑप्शन बी नई दिल्ली, ऑप्शन सी मद्रास, ऑप्शन डी कोलकाता, ऑप्शन डी कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में रेलवे का सामान्य बजट से किस वर्ष अलग किया गया? भारत में रेलवे को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग किया गया? ऑप्शन ए 1924 से लेकर 25 तक, ऑप्शन बी 1929 से लेकर 30 तक, ऑप्शन सी 1934 से लेकर 35 तक, ऑप्शन डी 1940 से लेकर 41 तक, ऑप्शन ए 1919 से 24 से लेके 25 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी कौन है? भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी कौन है? ऑप्शन ए हिमसागर एक्सप्रेस, ऑप्शन बी कोरोमंडल एक्सप्रेस, ऑप्शन सी विवेक एक्सप्रेस, ऑप्शन डी महानंदा एक्सप्रेस, ऑप्शन सी विवेक एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेलवे के लोगों में कितने सितारे हैं? भारतीय रेलवे
के लोगों में कितने सितारे हैं? ऑप्शन ए 17, ऑप्शन बी 16, ऑप्शन सी 15, ऑप्शन डी 18। ऑप्शन ए 17। भारतीय रेलवे लोगों के कितने सितारे हैं? 17। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर स्थित है? भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए खड़गपुर, ऑप्शन बी लखनऊ, ऑप्शन सी गोरखपुर, ऑप्शन डी कानपुर। ऑप्शन सी गोरखपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कहाँ पर स्थित है? भारत का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए मुंबई, ऑप्शन बी कोलकाता, ऑप्शन सी मुगलसराय, ऑप्शन डी कानपुर। ऑप्शन सी मुगलसराय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे तेज गति से चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? भारत में सबसे बड़ी तेज गति से चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? ऑप्शन ए राजधानी एक्सप्रेस, ऑप्शन बी शताब्दी एक्सप्रेस, ऑप्शन सी हिमगिरी एक्सप्रेस, ऑप्शन डी गतिमान एक्सप्रेस। ऑप्शन डी गतिमान एक्सप्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेलवे में कुल कितने जोन हैं? भारतीय रेलवे में कुल कितने जोन हैं? ऑप्शन ए 16, ऑप्शन बी 17, ऑप्शन सी 20, ऑप्शन डी 22, ऑप्शन बी 17। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेल दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? रेल दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? ऑप्शन ए 14 मार्च, ऑप्शन बी 15 जनवरी, ऑप्शन सी 16 अप्रैल, ऑप्शन डी 12 फरवरी। ऑप्शन सी 16 अप्रैल। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थित है? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए महाराष्ट्र, ऑप्शन बी पेराम्बूर तमिलनाडु, ऑप्शन सी केरल, ऑप्शन डी पंजाब। ऑप्शन बी पेराम्बूर तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ पर स्थित है? रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए कपूरथला, ऑप्शन बी सूरत, ऑप्शन सी कानपुर, ऑप्शन डी बड़ौदा, ऑप्शन डी बड़ौदा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वी रेल जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? पूर्वी रेल जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए चेन्नई, ऑप्शन बी नई दिल्ली, ऑप्शन सी हाजीपुर, ऑप्शन डी गोरखपुर, ऑप्शन डी गोरखपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? पूर्व मध्य रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए जबलपुर, ऑप्शन बी इलाहाबाद, ऑप्शन सी बिलासपुर, ऑप्शन डी हाजीपुर। ऑप्शन डी हाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस शहर में 2 रेलवे जोन के मुख्यालय हैं? भारत के किस शहर में 2 रेलवे जोन के मुख्यालय हैं? ऑप्शन ए मुंबई, ऑप्शन बी मालेगांव, ऑप्शन सी जयपुर, ऑप्शन डी कोलकाता। ऑप्शन ए मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे जोन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए मालेगांव, ऑप्शन बी कोलकाता, ऑप्शन सी गोरखपुर, ऑप्शन डी मुंबई। ऑप्शन ए मुंबई। ऑप्शन ए मालेगांव। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? ऑप्शन ए 1.676 मीटर, ऑप्शन बी 1 मीटर, ऑप्शन सी 0.762 मीटर, ऑप्शन डी 0.610 मीटर। ऑप्शन
ए 1.676 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत इंजन रेल का निर्माण कहाँ पर होता है? विद्युत इंजन रेल का निर्माण कहाँ पर होता है? ऑप्शन ए वाराणसी, ऑप्शन बी पटियाला, ऑप्शन सी जमशेदपुर, ऑप्शन डी चित्तरंजन, ऑप्शन डी चित्तरंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे सुरक्षा बल का गठन कब हुआ? रेलवे सुरक्षा बल का गठन कब हुआ? ऑप्शन ए 1870 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1882 ईस्वी में, ऑप्शन सी 1890 ईस्वी में, ऑप्शन डी 1898 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1882 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की प्रथम महिला रेल मंत्री कौन बनी? देश की प्रथम महिला रेल मंत्री कौन बनी? देश की प्रथम महिला रेल मंत्री कौन बनी? ऑप्शन ए अमृता कौर, ऑप्शन बी सुचेता कृपलानी, ऑप्शन सी मायावती, ऑप्शन डी ममता बनर्जी, ऑप्शन डी ममता बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीजल इंजन रेल का निर्माण कहाँ होता है? डीजल इंजन रेल का निर्माण कहाँ होता है? ऑप्शन ए चित्तरंजन, ऑप्शन बी कपूरथला, ऑप्शन सी वाराणसी, ऑप्शन डी हरनौत, ऑप्शन सी वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला भारत के किस प्रांत में स्थित है? ऑप्शन ए पंजाब, ऑप्शन बी महाराष्ट्र, ऑप्शन सी तमिलनाडु, ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राजधानी एक्सप्रेस का प्रचलन कब शुरू हुआ? दोस्तों ये क्वेश्चन आपको करना है और इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों।